नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मैं हूं आदेशपुरी। बीएसएससी के द्वारा ली जाने वाली प्रथम इंटर स्तरीय, जिसमें लगभग 53,000 छात्र शामिल हुए हैं, पास हुए हैं मेंस परीक्षा में। आपको बताएं कि उनका अभी तक आयोग के द्वारा जो टाइपिंग को लेकर है वो सूचनाएं नहीं दी गई थी कि किस फॉन्ट पे होगा, कितना एक्यूरेसी होगा। और हम लगातार आपको बोल रहे थे कि इसी सप्ताह में इसके बारे में सूचना आने वाली थी और वो जो है जारी कर दिया गया है सूचना। आपको बताएं कि केंद्रीय चयन पर्षद बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जो है ये विज्ञापन निकाला गया है, जो विज्ञापन के परिप्रेक्ष्य में निकाला गया है जानकारी, उसके बारे में बता दें कि विज्ञापन संख्या 060-114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटि बार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित की जाएगी। टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु निम्नवत है। एक नंबर है, टंकन जांच परीक्षा हिंदी और अंग्रेजी दोनों जो है कंप्यूटर पर दी जाएगी। दूसरी बात इसमें दिया है कि हिंदी टंकन जांच परीक्षा में मंगल फॉन्ट के रेमिंगटन गेल कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। तीसरा इसमें दिया है, हिंदी टंकन जांच परीक्षा में अभ्यर्थियों को 30 शब्द प्रति मिनट की गति से 300 शब्दों को 10 मिनट में टंकित करना अनिवार्य है। चौथा है, अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट के क्वालिटी कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। पांचवा है, अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में 35 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्दों को टंकित करना अनिवार्य है। छठा है, आशु लेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुत लेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट में और 1 मिनट अतिरिक्त प्रारंभ के लेखापन जांच डिटेक्शन लेख की अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटबुक में संकेत लिपि में लिखना आवश्यक होगा। श्रुति लेखांश के टंकन हेतु कुल 20 मिनट 2 मिनट अतिरिक्त समय टंकन प्रारंभ करने के पूर्व शुद्धि हेतु देय होगा। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग की वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहें। तो जो हमेशा से ये मांग रहती थी छात्रों के कि हिंदी और इंग्लिश में जो टाइपिंग का फॉन्ट क्या रहेगा, एक्यूरेसी क्या रहेगी, यानी कि प्रति मिनट कितने जो टाइपिंग है उसका स्पीड होना चाहिए और कितना टाइप करना है, इसके बारे में विस्तृत जानकारी दे दी गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात, अभी तक टाइपिंग का डेट का घोषणा नहीं हुआ है, लेकिन लिखा हुआ है कि अति शीघ्र इसके बारे में सूचित कर दिया जाएगा। आपको बताएं कि हमने न्यूज़ पीआर ने ये जब हमारा कॉलर प्रोग्राम होता है उसमें हमने कह रखा था कि इसी सप्ताह के बारे में, कि इस सप्ताह में आपका इसके बारे में सूचना आ जाएगी और बीएसएससी के द्वारा ये सूचना दे दी गई है। तो आप जो हैं बीएसएससी के साइट पर से ये सूचना डाउनलोड करके और अपना टाइपिंग को सुधार सकते हैं। और अभी समय जो है आपके लिए वो प्रैक्टिस का है, वो एक तरह से कहें तो वार्म अप। लास्ट में आपको ये करना है कि आप उतना एक्यूरेसी कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। अगर कुछ कमी है तो ज़्यादा टाइम दे, उसके लिए ज़्यादा मेहनत करें, लेकिन सुधार ले, क्योंकि आपका परीक्षा बहुत जल्द शुरू किया जाएगा। और जो भी टाइपिंग से संबंधित मुद्दा था जिसके बारे में आप लगातार कह रहे थे, हम भी लगातार आवाज़ उठा रहे थे और हमने बताया भी था कि इस सप्ताह में वो घोषित हो जाएगा और घोषित कर दिया गया है। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।